हेलो अस्सलाम वालेकुम। तो यार अभी सुबह का टाइम है तो मैं नाश्ता करने लगा हूँ। तो आज यार मंगवाया हमने नान चने और साथ चाय, जिसको खा कर फिर मैं आपको मिलता हूँ। हाँ तो यार मैंने नान चने खा लिए थे तो यार खा कर मैंने कहा ब्लॉग बना लेते हैं। तो यार सो के उठा था, साथ ही नान चने आ गए, चाय आई, साथ ही मैंने कहा पहले ब्लॉग बनाता हूँ फिर खाता हूँ। यार फिर मैंने ब्लॉग बनाया फिर खाया। तो आज बस कुछ नहीं, आज आपको मैं तोते दिखाता हूँ कि जो ऊपर रखे हुए हैं वो कॉकटेल तोते हैं, वो मैं भी आपको ऊपर लेके गई। ऊपर आ चुके हैं तो आपको मैं दिखाता हूँ तोते हैं जो कॉकटेल हैं। ये 4 हैं और ये कज़न रखे हुए हैं मेरे, जो कि बहुत बड़े हैं मेरे से। तो ऊपर लव बर्ड्स भी हैं वो, और ये 4। लाइट नहीं है इसलिए यार नज़र नहीं आ रहे, तो अब नीचे चलते हैं। ओए तुम क्या कर रहे हो यार? नीचे अब चलते हैं। मैं आया बालकनी में, बालकनी का व्यू देखा होगा। ये मेरे तैबू का पोर्शन है जहाँ से मैं अभी आप पीछे से छोड़ा, ये तैबू का पोर्शन है जहाँ से मैंने आपको बालकनी दिखाई है। एक बार फिर से दिखा देता हूँ। हाँ तो ये यार बालकनी है, इसका व्यू। और सामने वो होंडा शोरूम है जहाँ बाइक्स हैं खड़े हुए। और ये स्कंजवी वाली दुकान है यार, इनकी भी स्कंजवी बड़े मज़े की होती है। हमने देखा होगा तोते कॉकटेल और लव बर्ड्स, वैसे मुझे भी पसंद आए हैं। और वो सीटियाँ भी मारते हैं कॉकटेल, और सीटियाँ चारों के चारों, लेकिन काटते भी हैं, इसलिए मैं उनकी उंगली नहीं देता यार। आगे उंगली करूँगा ना तो काटेंगे। करना यार, आप लोगों को पसंद आया अगर व्लॉग अगर पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। और उम्मीद करता हूँ आपको कॉकटेल और लव बर्ड्स पसंद आए होंगे। ओके बाय।